हेलो मिस्टर अरुण, प्लीज पिक अप द कॉल। अरुण जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आपकी फोन की रिंग बज रही है। अरुण जी, आप किस काम में व्यस्त हैं? आपके चाहने वाला का कॉल आया है। मिस्टर अरुण, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जहां भी हैं, कृपया अपना फोन उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। अरुण जी, आप किस काम में व्यस्त हैं? अरुण जी, आपकी फोन की रिंग बहुत देर से बज रही है। प्लीज अरुण, कृपया अपना फोन उठाइए।